हेलो एनिमेटर्स, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो गाइज, आपके काफी सारे कमेंट्स के बाद फाइनली सुजुमे डोर ओपनिंग सीन का ट्यूटोरियल आ चुका है। एंड इस वीडियो में हम इस पूरे एनिमे सीन को रिक्रिएट करने वाले हैं एंड काफी डिटेल में चीजों को सीखने वाले हैं। एंड यस, हमने अभी तक जितने भी एनिमे सीन्स को बनाया है उन सभी से ज्यादा ये सीन टफ है, बिकॉज इस सीन में हमें वाटर एनिमेशन, वाटर रिफ्लेक्शन, वॉकिंग एनिमेशन, हेयर एनिमेशन एंड और भी काफी सारे कॉम्प्लेक्स चीजों को एनिमेट करना है। इसलिए आपको पूरे वीडियो को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखना एंड समझना है। एंड अगर आप चैनल पर न्यू हो एंड मेरे साथ साथ एनिमे लेवल का एनिमेशन सीखना चाहते हो तो आप मेरे एनिमेशन जर्नी को ज्वाइन कर सकते हो बाय सब्सक्राइबिंग दिस चैनल एंड अपने बाकी एनिमेटर फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हो। एंड अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो फॉर एनी एनिमेशन रिलेटेड डाउट, देन आप मुझे डिस्कॉर्ड, टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। सो नाउ विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्ट्रेट इनटू आवर मिशन। तो ब्रेक डाउन एंड लेयर ऑर्डर को समझने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड हेल्पफुल ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ, जो आपको एनाटॉमी एंड डिटेल ड्राइंग सीखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। एंड अगर आपने मेरा ड्राइंग वीडियो देखा होगा तो मैंने आपको उसमें बताया था कि आपको ड्राइंग सीखने के लिए 3D पोज ऐप्स का ज़रूर से यूज करना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ जस्ट स्केच मी के बारे में, जिसे आप एंड्रॉयड, iOS, मैक एंड विंडोज़ जैसे सभी प्लेटफॉर्म्स पर यूज कर सकते हो। एंड इस ऐप में आपको ढेर सारे 3D मॉडल्स मिल जाएंगे, लाइक एनिमे कैरेक्टर्स, रियल कैरेक्टर्स, एनिमल्स, जिन्हें आप आराम से डिफरेंट पोजेज में बना सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो। एंड यहाँ आपको भर भर के 3D ऑब्जेक्ट्स मिल जाएंगे, जिनके हेल्प से आप पूरा एक 3D इन्वायरमेंट बना सकते हो एंड आराम से ड्राइंग को प्रैक्टिस कर सकते हो। एंड इसके हेल्प से आपको अपना फालतू टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा रेफरेंसेस को ढूंढने में, क्योंकि इस ऐप के हेल्प से आप किसी भी पोज को एकदम ईजिली बना सकते हो। तो जल्दी से जाके जस्ट स्केच मी को डाउनलोड करो एंड अपने ड्राइंग लर्निंग जर्नी को आसान करो। लिंक्स इन डिस्क्रिप्शन एंड थैंक यू टू जस्ट स्केच मी फॉर स्पॉन्सरिंग दिस वीडियो। सो नाउ लेट्स केम बैक टू आवर टॉपिक। तो एज ऑलवेज सबसे पहले हमें इस सीन का ब्रेक डाउन करना पड़ेगा, यानी इस सीन के सभी ऑब्जेक्ट्स एंड उनके एनिमेशन को समझना पड़ेगा। तो ये पूरा सीन लगभग 7 सेकेंड्स का है एंड इस पूरे 7 सेकेंड के एनिमेशन में पूरे 6 शॉट्स हैं, यानी 6 डिफरेंट एनिमेशन। तो अब इन सभी डिफरेंट शॉट्स को एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। सो फर्स्ट सीन में सिंपल बस बैकग्राउंड है, देन ये वाटर है जिसके ऊपर हमें वेव्स या वाटर मूवमेंट को एनिमेट करना पड़ेगा एंड इसके रिफ्लेक्शन को भी बनाना पड़ेगा। एंड देन सिंपली बस डोर है तो ये भी बन जाएगा। एंड यप, ये जो बैकग्राउंड देख रहे हो इसमें काफ़ी छोटे डिटेल्स है जिन्हें हम शायद फ़ोन पर ठीक से ना बना पाएँ, क्योंकि फ़ोन का स्क्रीन साइज छोटा होता है एज़ कम्पेयर टू बिग स्क्रीन लाइक PC एटसेट्रा। तो ये भी देखते हैं अभी आगे। एंड नाउ जो सबसे कॉम्प्लेक्स शॉट है वो है ये सेकेंड शॉट। ये शॉट आपको जितना सिंपल देखने में लग रहा है उसका जस्ट अपोजिट ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। ये इतना कॉम्प्लेक्स है कि मुझे इस शॉट को समझने में लगभग आधे घंटे लग गए थे। लेट मी एक्सप्लेन इन डिटेल। ये शॉट 3 ऑब्जेक्ट की वजह से कॉम्प्लेक्स है। फर्स्ट वन इज ये लेग जो पानी के अंदर जा रहा है, जिसे हमें एनिमेट करना है। एंड सेकेंड थिंग इज ये रिफ्लेक्शन एंड थर्ड थिंग इज ये वाटर सरफेस। बट डोंट वरी, ये भी हम कर लेंगे। एंड बाकी के ये ऑब्जेक्ट्स लाइक ये ब्रिक्स, ये एल्गी एंड रिपल इफेक्ट, यानी ये सर्कुलर वाटर मूवमेंट, इन सभी को हम इजीली बना लेंगे। एंड नाउ थर्ड शॉट में हमें सिंपल बस बैकग्राउंड, डोर, देन डोर नॉब एंड ये हैंड को बनाना है। तो ये शॉट कुछ खास कॉम्प्लेक्स नहीं है, तो ये भी बन जाएगा। एंड फोर्थ शॉट में हमें इस पूरे कैरेक्टर को बनाना है जो कि डोर को ओपन कर रही है। एंड हमें बैकग्राउंड बनाना है एंड देन वाटर को बनाना है। एंड जो मेन चीज़ है वो है रिफ्लेक्शन, जो हमें अच्छे से बनाना पड़ेगा फॉर बेटर विजुअल्स। एंड फोर्थ शॉट में हमें सिंपली आई ब्लिंक एनिमेशन करना है। एंड ये आई ब्लिंक के टाइम जो फेस है वो स्टार्टिंग में थोड़ा सा ऊपर है एंड देन जैसे ही आंख बंद हो रहा है ये फेस हल्का सा नीचे हो रहा है एंड देन ऊपर हो रहा है। एंड हमें इस शॉट में हेयर मूवमेंट को भी एनिमेट करना है। एंड लास्ट शॉट में हमें बस हेयर मूवमेंट को ही एनिमेट करना है एंड देन बाकी सभी चीज़ें स्टिल हैं, तो हमें उन्हें बस एक ही फ्रेम पर बना के कॉपी पेस्ट कर देना है। एंड जो ये जूम इफेक्ट है इसे हम एडिटिंग के टाइम करेंगे, बिकॉज एबिस पेंटेक्स में की फ्रेम एनिमेशन का ऑप्शन नहीं है। सो हमने इस पूरे सीन का ब्रेकडाउन समझ लिया है। एंड नाउ अब लेयर ऑर्डर को समझ लेते हैं, यानी कौन सी चीज़ किस लेयर पर ड्रॉ होगी। एंड इसे समझना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इसमें छोटी सी मिस्टेक आपकी पूरी मेहनत को ख़राब कर सकती है एंड आपको बेटर रिजल्ट्स नहीं मिलेगा। सो लेट्स स्टार्ट विद शॉट नंबर 1। इस शॉट में 5 चीज़ें हैं। फर्स्ट वन इज स्काई, सेकेंड वन इज बिल्डिंग, थर्ड वन इज वाटर एंड फोर्थ वन इज रिफ्लेक्शन एंड द लास्ट थिंग इज डोर। एंड नाउ सेकेंड शॉट, जो कि काफ़ी कॉम्प्लेक्स है जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था। सो लेट्स हैव अ लुक। इस सीन में टोटल 9 चीज़ें हैं जिन्हें हमें अलग अलग लेयर्स पर बनाना है। एंड इस शॉट में जो मेन चीज़ें हैं वो है ये लेग जो वाटर के अंदर जा रहा है। तो इस लेग को पानी के अंदर ले जाने के लिए
जितने लेग वाटर के अंदर जा रहा है उसे हम अलग लेयर पर बनाएंगे एंड देन उसे वाटर वाले लेयर के नीचे कर देंगे। मे भी आपको समझ नहीं आ रहा होगा, बट डोंट वरी, जब हम इस सीन को बनाएंगे तो इसे डिटेल में समझेंगे। तो तीसरे शॉट में हमारा मेन कैरेक्टर डोर नॉब को पकड़ रहा है। सो फाइनली हमने इस पूरे एनिमेशन का ब्रेकडाउन एंड लेयर ऑर्डर को समझ लिया है। एंड नाउ फटाफट शॉट नंबर 1 से बनाना स्टार्ट करते हैं। सो एनिमेटर्स, वी आर इन लेटेस्ट वर्जन ऑफ IBIS PaintX एंड सबसे पहले हम न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट कर लेते हैं। एंड क्योंकि इस बार का ये एनिमे थोड़ा इंटेंस है, इसलिए मैं रेजोल्यूशन को 1920x1080 ही रखूंगा, बिकॉज मेरा फ़ोन लो एंड है। एंड एज ऑलवेज मैं FPS को 12 ही रखूंगा। एंड मैंने कुछ स्क्रीनशॉट लिए हैं जिन्हें हम रेफरेंस विंडो में इंपोर्ट करेंगे एंड देन उन्हें एज अ रेफरेंस यूज करेंगे। तो हमने इस शॉट का जो लेयर ऑर्डर समझा था उसी के अकॉर्डिंग हम सभी चीज़ों को बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें स्काई को बनाना है, तो मैं बना लेता हूँ। तो हमारा स्काई तो बन गया है इजीली। एंड नाउ अब हमें बैकग्राउंड को बनाना है। तो इस पार्ट को आप एनिमे बैकग्राउंड ट्यूटोरियल समझ सकते हो। एंड इस बिल्डिंग को बनाने से पहले हम इस स्काई वाले लेयर को हाइड कर देंगे ताकि हम अच्छे से काम कर सकें। तो सबसे पहले हम पर्सपेक्टिव लाइंस को बनाएंगे, यानी आप जो ये बैकग्राउंड में कर्व देख रहे हो इसे। एंड पर्सपेक्टिव एंड स्केचिंग के लिए आप किसी भी लाइट एंड थिन ब्रश का यूज कर सकते हो। तो मैं फटाफट इस पूरे बिल्डिंग का रफ स्केच बना लेता हूँ। एंड हाँ, आप ये जो लकड़ियों का स्ट्रक्चर देख रहे हो इसे हम अभी नहीं बनाएंगे, इसे हम इस मेन बिल्डिंग के बनने के बाद बनाएंगे।
हमें इसे कलर करना है। और आप चाहो तो सेम इसी कलर को कर सकते हो या अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हो, बट मुझे सेम इसी सीन के कुछ अलग अलग इमेजेस मिले हैं तो मैं इनमें से कलर्स को यूज करूँगा। तो कलर करने के लिए सबसे पहले आपको आउटलाइन वाले लेयर के नीचे एक न्यू लेयर क्रिएट कर लेना है एंड देन आपको मैजिक वैन पर क्लिक कर देना है एंड देन आपको बारी बारी से एरिया एंड ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है एंड उन्हें कलर करना है। एंड साथ ही साथ आपको जो वॉल्स पे ये डर्ट वगैरह दिख रहा है इन सभी चीज़ों को भी पेंट करते रहना है एंड आपको शेडोज इस कलर वाले लेयर पर नहीं बनाना है। She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping her check. She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip. Someone took a big L, don't know how that felt. Looking at you sideways, body on tilt. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Then you're left in the dust, unless I stop by ya. You're the sunflower, I think your love would be too much. Or you'll be left in the dust, unless I stop by ya. You're the sunflower, you're the sunflower. Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no. Wish I could be there for you. Give me a reason to. Every time I'm walking out, I can hear you telling me to turn around. Fighting for my trust, so you won't back down. Even if we gotta risk it all right now. I know you're scared of the unknown. You don't wanna be alone. I know I always come and go, but it's out of my control. And you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower, I think your love would be too much. Or you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower, you're the sunflower. Then you're left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower, I think your love would be too much. Or you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower, you're the sunflower. तो मैंने कलर वगैरह कर लिया है एंड नाउ शेडोज के लिए आपको इस कलर एंड आउटलाइन वाले लेयर के बीच में न्यू लेयर क्रिएट करना है एंड देन जहाँ जहाँ शेडोज को भी ऐड करना है वहाँ वहाँ आपको शेडोज को प्योर ब्लैक से कलर करना है, जैसे मैं कर रहा हूँ। Can't you see you're not ready? My arms are getting heavy from the weight of the world. It's up to me and I'm getting sweaty. Is it too much to hold? 1,000 voices. एंड देन आपको इस लेयर की ओपेसिटी को कम कर देना है एंड ये काफ़ी अच्छा तरीका है एनिमे स्टाइल में शेडोज को बनाने का। एंड यस, मैं ये आपको बिना फास्ट फॉरवर्ड किए नहीं दिखा सकता वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, बट अगर आपको देखना है तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। सो गाइस, मैंने बैकग्राउंड को बना लिया है एंड अगर आप इन ब्लैक लाइंस को नहीं चाहते तो इसके लिए आपको सिंपली आउटलाइन वाली लेयर पर आ जाना है
एंड देन इस पे अल्फा लॉक लगा देना है एंड देन आपको सिंपली हल्के डार्क कलर से इन लाइनों पर कलर करना है। एंड आप चाहो तो इन लाइनों पर हाईलाइट्स बना सकते हो अकॉर्डिंग टू लाइट सोर्स। तो हमारा बैकग्राउंड तो रेडी हो गया है। एंड नाउ अब जो ये लकड़ियाँ या बैम्बू जो भी हैं इन्हें भी मैं फटाफट बना लेता हूँ। एंड इसके लिए आपको न्यू लेयर क्रिएट करना है एंड देन आपको अगेन पहले इनका रफ स्केच बनाना है एंड देन आपको मैजिक पेन टूल के हेल्प से टेक्सचर्स, कलर्स एंड हाईलाइट्स को ऐड कर लेना है। तो मैं इसे भी फटाफट कर लेता हूँ। Fold your cards and you blame the house. A thousand voices whisper noise. They plan my fall from grace. Oh, I know. Say you want a hero, you don't. Say you want a savior, pull you off the ground. Say you wanna blame me when you're falling down. Oh, I know. Don't wanna be a hero. Oh no. When's it gonna sink in that we're sinking and falling apart? 'Cause love don't last in the dark. Love don't last in the dark. Can't you see you got old? You waited too long and you let time go. Place your bets when it all comes down. Fold your cards and you blame the house. Oh, I know. Say you want a hero, you don't. Say you want a savior. एंड आप चाहो तो इस पूरे बैकग्राउंड वाले लेयर यानी ये बैम्बू, आउटलाइन, शेडो एंड कलर इन सब को एक ही लेयर पर मर्ज कर सकते हो। बट मैं नहीं करूँगा बिकॉज ये फाइल्स मुझे आपको देनी है ताकि आप सभी लेयर्स को अच्छे से समझ पाओ। तो मैं सब कुछ सेपरेट लेयर्स पर ही रखूँगा। एंड नाउ अब हमें इस रिफ्लेक्शन को बनाना है, तो उसके लिए आपको बैकग्राउंड वाले लेयर पर आ जाना है एंड देन आपको यहाँ पर क्लिक करके डुप्लीकेट लेयर पर क्लिक कर देना है एंड देन यहाँ पर क्लिक करके इसे इन्वर्ट यानी उल्टा कर लेना है। बट क्योंकि मैंने इन सभी को एक ही लेयर पर मर्ज नहीं किया है इसलिए मुझे इन सबको बारी बारी से कॉपी करके देन इन्हें नीचे लाना पड़ेगा एंड फिर मुझे सबको बारी बारी से इन्वर्ट करना पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होगा। तो मैं यहाँ पर एक सिंपल सा काम करूँगा। मैं सबसे पहले इस क्लाउड वाले लेयर को हाइड करूँगा ताकि सिर्फ ये मेन बैकग्राउंड ही स्क्रीन पर दिखे एंड देन यहाँ पर क्लिक करूँगा एंड देन ऐड लेयर फ्रॉम कैनवस पर क्लिक करूँगा। एंड नाउ अब आप देख सकते हो कि जो होम स्क्रीन पर दिख रहा था वो एक लेयर बन गया है। बट आप डायरेक्टली बैकग्राउंड को डुप्लीकेट कर सकते हो अगर आपने बैकग्राउंड्स के सभी एलिमेंट्स को एक ही में मर्ज कर दिया है। सो अब मैं इसे यहाँ पर क्लिक करके इसे इन्वर्ट यानी उल्टा कर लेता हूँ एंड देन इस लेयर को आपको बैकग्राउंड वाले लेयर के नीचे कर देना है एंड अच्छे से एडजस्ट वगैरह कर लेना है एंड इसके पर्सपेक्टिव वगैरह को भी ठीक से कर लेना है। एंड इसे और भी अच्छा बनाने के लिए इस लेयर की ओपेसिटी को हल्का सा कम कर देना है ताकि ये बिल्कुल रिफ्लेक्शन जैसा लगे। एंड नाउ अब हमें वाटर एंड वाटर के इन वेव्स को एनिमेट करना है। तो इसके लिए आपको रिफ्लेक्शन वाले लेयर के ऊपर न्यू लेयर क्रिएट करना है एंड स्मूथ ब्रशेस को सिलेक्ट करके एकदम पेंटिंग स्टाइल में आपको वाटर को कुछ इस तरीके से बनाना है एंड लाइट सोर्स के अकॉर्डिंग हाईलाइट्स वगैरह को भी ऐड करना है। तो मैं कर लेता हूँ। Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet. And alone you and I floated in the sky. I'm high above the world I used to know, and I'm far from any danger, safe from any failure. Guarded at the shelter in the storm. एंड नाउ इस लेयर की ओपेसिटी को भी हम कम कर देंगे ताकि ये बिल्कुल वाटर की तरह लगे। एंड इसे और भी ज़्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए आपको इफेक्ट्स वाले ऑप्शन में चले जाना है एंड यहाँ पर आपको मूविंग ब्लर को ऐड कर देना है एंड इसे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट वगैरह कर लेना है। एंड नाउ इन वाटर वेव्स को बनाने के लिए आपको इस वाटर वाले लेयर के ऊपर न्यू लेयर क्रिएट करना है एंड देन आपको कुछ इस तरीके से वाटर के वेव्स को बनाना है। एंड एक बात और गाइज, इस शॉट में बस ये वाटर वेव्स ही है जो मूव कर रहा है एंड बाकी सारी चीज़ें स्टिल हैं। तो हमें बस इस वाटर को ही एनिमेट करना है एंड बाकी की चीज़ों को हम बस एक बार बनाएंगे एंड देन उसे कॉपी पेस्ट कर देंगे सभी फ्रेम्स में। तो फिलहाल इन वाटर वेव्स को मैंने बना लिया है एंड नाउ अब हमें इस मेन डोर को बनाना है, तो इसे भी बनाना स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले मैं बाकी के लेयर्स को हाइड कर देता हूँ ताकि हम ठीक से वर्क कर सकें। तो सबसे ऊपर आपको न्यू लेयर बनाना है एंड देन किसी भी थिन ब्रश से आपको इस डोर एंड ब्रिक्स को रफली बनाना स्टार्ट कर देना है।
जैसा हमने बिल्डिंग्स को बनाया था। एंड जो ये प्लांट्स वगैरह है इन्हें हम डोर के बनने के बाद बनाएंगे। तो मैं जल्दी से रफ आउटलाइंस को बना लेता हूँ। Let's sing a song full of hope, full of pain. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. And we're close, only for a moment. Don't care where it's going. Been waiting for so long. Winds have blown. Here we go, go, go. Let us feel and grow. You won't be alone. We're unstoppable. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, like nothing new. Don't give in to the side machine, to the TV screen. The poison through the night for the tree. Out of fear, we kept running, tried to hide away. Dragons at the gate, they won't stop us getting to the top. तो ये बन गया है। एंड नाउ जिस प्रोसेस को आपने बैकग्राउंड को बनाने में फॉलो किया था, सेम उसी प्रोसेस से आपको डोर एंड ब्रिक्स को भी कलर करना है। यानी पहले आउटलाइन वाले लेयर के नीचे न्यू लेयर क्रिएट करना है एंड देन आपको सभी एरियाज को बारी बारी सिलेक्ट करके टेक्सचर्स एंड कलर को फिल करना है। तो मैं जल्दी जल्दी सब कर लेता हूँ। एंड अगर आप लोग सच में इस प्रोसेस को स्लो मोशन में देखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताना। You're the chosen one. तो हमारा डोर एंड ये ब्रिक्स कलर हो चुके हैं। एंड नाउ अब हमें सबसे ऊपर न्यू लेयर क्रिएट करना है एंड इस लेयर पर हम प्लांट्स को बनाएंगे। एंड मैं कुछ प्लांट्स को आईबीएस पेंटेक्स के एसेट स्टोर से भी यूज कर रहा हूँ एंड इन्हें एडजस्ट करने के लिए मैं लिक्विफाई टूल का यूज करूँगा। तो मैं फटाफट कर लेता हूँ। तो फाइनली गाइस ये भी बन चुका है। एंड नाउ मैं शेडोज को अगेन प्योर ब्लैक से बनाऊंगा एंड उसकी ओपेसिटी को कम कर दूंगा। एंड आपको लाइट सोर्स का ध्यान देना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको शेडोज एंड हाईलाइट्स को बनाना है। तो अब सब कुछ हो गया है एंड आप वापस से इनको एक ही लेयर पर मर्ज कर सकते हो रिफ्लेक्शन को बनाने के लिए, बट मैं ऐसा नहीं करूँगा। तो मैं सिंपली सबको हाइड करूँगा एक्सेप्ट डोर एलिमेंट्स एंड देन यहाँ पर क्लिक करके ऐड लेयर फ्रॉम कैनवस पर क्लिक कर दूंगा। एंड जिस तरीके से हमने इस बिल्डिंग के रिफ्लेक्शन को बनाया था सेम उसी प्रोसेस के हेल्प से हम इसे भी बनाएंगे। तो इसे मैं इन्वर्ट कर लेता हूँ एंड इसे अच्छे से एडजस्ट वगैरह कर लेता हूँ ताकि ये बिल्कुल रिफ्लेक्शन जैसा लगे। देन इस लेयर को डोर वाले लेयर के नीचे कर देना है एंड मैंने यहाँ पर लिक्विफाई टूल का भी यूज किया है ताकि जो ये डोर का रिफ्लेक्शन है और भी ज़्यादा रियलिस्टिक बने। एंड इसकी ओपेसिटी को भी आपको हल्का सा कम कर देना है अराउंड 70% के आसपास। एंड नाउ अब आपको सभी लेयर्स में इफेक्ट्स का यूज करना है एंड ये चीज़ टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। आप अपने अकॉर्डिंग सभी लेयर्स में अलग अलग इफेक्ट्स का यूज कर सकते हो। लाइक मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। तो ये वाटर मुझे डर लग रहा है तो मैं सिंपली एफएक्स में आ चुका हूँ एंड यहाँ मैं कलर बैलेंस वगैरह ऐड करूँगा। एंड नाउ मैजिक,
अब ये वाटर कितना ज़्यादा कलरफुल एंड सैचुरेटेड लग रहा है। तो इसी तरीके से आप लोग अपने बाकी लेयर्स में भी इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हो। एंड नाउ अब हमें जितनी भी चीज़ें स्टिल है यानी रुकी हुई हैं उन्हें बस कॉपी पेस्ट करना है। एंड आपको एक चीज़ का ध्यान देना है जो कि है लेयर ऑर्डर। हमने फर्स्ट फ्रेम में जिन जिन चीज़ों को जिस जिस लेयर पर बनाया है बाकी फ्रेम्स में भी उन्हें उसी लेयर पर बनाना है, यानी कॉपी पेस्ट करना है। और इस सभी लेयर्स को बारी बारी से कॉपी करने से अच्छा है आप ऐड लेयर फ्रॉम कैनवस का यूज करो, जैसा मैं कर रहा हूँ। मैं इस बिल्डिंग के सभी एलिमेंट्स को बारी बारी से कॉपी नहीं करूँगा, मैं सीधे बाकी सबको हाइड करूँगा एक्सेप्ट दिस बिल्डिंग एलिमेंट्स। एंड देन मैं ऐड लेयर फ्रॉम कैनवस पर क्लिक करूँगा एंड नाउ ये पूरा एक ही लेयर पर हो गया है। अब मैं सीधे इसे कॉपी कर लेता हूँ एंड देन नेक्स्ट फ्रेम पर जाके इसे पेस्ट कर दूंगा करेक्ट लेयर ऑर्डर में। एंड ऐसा ही मैं डोर को भी नेक्स्ट फ्रेम पर पेस्ट करूंगा एंड सेम इस चीज़ को बाकी फ्रेम्स पर भी करना है। बस आपको जो ये वाटर वेव्स हैं इन्हें आपको हर फ्रेम में एनिमेट करना पड़ेगा ताकि वाटर मूवमेंट ठीक से बने। एंड इसे अच्छे से बनाने के लिए हम लोग बाकी लेयर्स को हाइड कर देंगे ताकि हम ओनियन स्किन के हेल्प से पीछे के फ्रेम्स को देख सकें एंड उसके अकॉर्डिंग अच्छे से वेव्स को बना सके जैसा मैं बना रहा हूँ। एंड इस वाटर वेव को आपको थोड़ा थोड़ा आगे करके एनिमेट करना है, जैसे रिवर्स वगैरह में वाटर का वेव होता है। तो फाइनली गाइस हमने सब कुछ कंप्लीट कर दिया है एंड नाउ अब मैं आपको फाइनल रिजल्ट्स दिखा देता हूँ। तो ये है गाइस हमारा फर्स्ट शॉट। एंड अगर आपको ये स्मूथ नहीं लग रहा है तो आप इसे टाइम कट ऐप के हेल्प से एकदम स्मूथ बना सकते हो। बट अगर आप इस ऐप को यूज करना नहीं जानते तो आप मेरा टोमेटो कटिंग एनिमे सीन का पार्ट 2 वीडियो देख सकते हो। इसमें मैंने डिटेल में समझाया है कि कैसे आपको टाइम कट ऐप को यूज करना है। फिलहाल गाइस इस वीडियो में हम एक ही शॉट को बना रहे हैं, बट डोंट वरी इसके नेक्स्ट पार्ट में हम काफी सारे शॉट्स को बनाएंगे एंड डिटेल में भी समझेंगे। एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू चेक आउट जस्ट स्केच मी ऐप अगर आपको सच में एनाटॉमी एंड हाई लेवल ड्राइंग सीखने के लिए अपने अकॉर्डिंग रेफरेंस चाहिए तो। सो दैट्स इट, थैंक्स।